करायचं केवळ जंगलामध्ये करायचं असं नाही मी त्यातला पोर्शन वाचतोय नगर शहर कमेटी उसी स्तर में चुनी जायगी पार्टी सेल इसके किसी एक गाव मे अथवा दो या तीन गाव अथवा एक फॅक्टरी अथवा एक शैक्षणिक संस्थान अथवा मोहल्ले में अथवा दो तीन मिलाकर तीन से पाच सदस्य ये चुने जाएंगे और जन की इकाईयों में सेल गठित किए जाएंगे. हे जे आपण ज्याला शहरी माओवाद म्हटलं शहरी नक्षलवाद म्हटलं तो हाय हे त्यांचं डिझाईन आहे आणि याच्यामध्ये कार्यप्रणाली काय पार्टी शुरू से ही सेना पर पूर्ण नियंत्रण करेगी चूंकि पार्टी क्रांति की संपूर्ण राजनीतिक रणनीति और कार्यनीति का निर्धारण करती है इसलिए यह अपने सामने दीर्घकालीन लोक युद्ध के विकास के स्तर को ध्यान में रखते हुए सेना के भीतर पार्टी संगठनों और कार्यप्रणाली और उनके रूपों को भी निर्धारित करेगी जन संगठनों की कार्यकारिणी कमेटियों में पार्टी फ्रैक्शन गठित किए जाएंगे वास्तविक जन जे मजे है अपन बैन करा मनतू है संघटना संघना मे जनसंगठन मटले वास्तविक ठोस परिस्थितियों के अनुसार उपयुक्त तरीके अपनाते हुए पार्टी फैक्शन संगठनों की कार्यकारिणी कमेटियों का मार्गदर्शन करेंगे फैक्शन गुप्त रूप से काम करेगा फैक्शन का मार्गदर्शन करने वाली पार्टी कमेटी सदस्य की राय अंतिम मानी जाएगी यदि फ्रैक्शन कमेटी के सदस्य कोई भिन्न मत रखते हो तो अपने विचार को लिखित रूप से संबंधित पार्टी के उच्चतर कमेटी में वो ले जाएंगे मंजे, एक डिजाइन है कि ज्यादा डिजाइन मध्य भारतीय संवैधानिक व्यवस्था उलटोन लेनिन आणि मार्क्सने जी व्यवस्था चीनमध्ये उभी केलेली आहे ती व्यवस्था या देशामध्ये उभं करायचा अशा प्रकारचा हा यांचा विचार आहे